बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह के फजल से आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। तो जी आज मैं बना रही हूँ आपके लिए मैंगो शेक। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही हेल्दी शेक है ये। गर्मियों का बेहतरीन तोहफ़ा है आम। तो उनसे हम बना रहे हैं आज मैंगो शेक। तो चलिए शुरू करते हैं मैंगो शेक बनाना। तो सबसे पहले मैंने मैंगो ले लिए थे। मैंगो को मैंने बीज से, गुठली से अलग कर लिया है। ये देखिए इस तरह से लंबे लंबे पीसीज में मैंने मैंगो को छील कर काट लिया है। और अब ये मैंगोज़ मैं डाल रही हूँ। तकरीबन ये 2 मैंगो हैं मेरे पास। 2 मैंगो के पीसीज मैंने काट लिए हैं और मैं ये डाल रही हूँ ब्लेंडर में। तो ब्लेंडर में डालने के बाद आपने क्या करना है कि शुगर डालनी है इनमें। शुगर आपने अपने अंदाज़े से ज़रा कम डालनी है। बहुत ज़्यादा शुगर अगर आप लेते हैं तो ज़्यादा शुगर डाल सकते हैं, लेकिन मैंगो में ज़्यादा शुगर डालने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि मैंगो पहले ही बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं। तो ये 2 स्पून्स के बराबर मैंने इन मैंगोज़ में शुगर डाल दी है। और अब मैं तकरीबन 1 कप दूध डाल रही हूँ। मिल्क पैक का दूध मैंने लिया है। मिल्क पैक का दूध इसलिए मैंने लिया है कि ये ज़रा थिक होता है, गाढ़ा होता है और ये शेक बनाने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अब तीनों चीज़ों को मैं ब्लेंड कर लूँगी अच्छा सा। तो जी माशाल्लाह से मैंने ब्लेंड कर ली हैं तीनों चीज़ें। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सा ये शेक बन गया हमारा। लेकिन अभी ये शेक बहुत थिक है। इसमें तकरीबन मैं 2 कप और दूध शामिल करूँगी। तो 2 कप दूध शामिल करना है और आपने 1 गिलास के बराबर में आपने पानी शामिल कर लेना है। ठंडा पानी हो तो शामिल कर लीजिए आप। तो अब थोड़ी देर के लिए फिर मैं दोबारा से ब्लेंड करूँगी इन सारी चीज़ों के, ताकि ये यकजान हो जाएं, मिक्स हो जाएं आपस में। तो माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए हमारा शेक रेडी हो गया है। तो अब सर्व करने के लिए हम इसको ग्लास में डालते हैं और आप देखिएगा थिकनेस इसकी कितनी अच्छी थिकनेस है। माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह कितना अच्छा थिक हमारा शेक तैयार हो गया है। यकीनन आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। खुश रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।